दोस्तों अगर आप रील्स, शॉर्ट्स या कॉमेडी वीडियो बनाते हैं तो ये साउंड इफेक्ट आपके बहुत काम आने वाले हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है, इन्हें फ्री में कहां से डाउनलोड करें। आज मैं आपको एक वेबसाइट दिखाऊंगा जहां से हजारों फनी मीम और कॉमेडी वीडियो का साउंड इफेक्ट आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। और साउंड इफेक्ट को एडिटिंग में कैसे लगाना है वो भी स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो भाई सबसे पहले गूगल को ओपन कर लेना और ओपन कर लेना भाई यहाँ पर आपको सर्च करना है माई इंस्टेंट सर्च कर लेना। और यहाँ पर जो फर्स्ट वाला वेबसाइट है इस पर क्लिक कर देना भाई। और क्लिक करने के बाद देख सकते हो भाई यहाँ पर बहुत सारे साउंड इफेक्ट। पहले आप ये सुनो, मैं प्ले करता हूँ। भाई यहाँ से आप साउंड इफेक्ट को फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, वो भी नो कॉपीराइट। अगर आपको इसको डाउनलोड करना है तो भाई यहाँ पे जैसे फा है तो भाई यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना, फा पर क्लिक कर देना, उसके बाद ऊपर की ओर करना। और यहाँ पर देख सकते हो भाई डाउनलोड MP3, यहाँ पर बस क्लिक कर देना और यहाँ पर डाउनलोड हो रहा है। देखो भाई यहाँ पर डाउनलोड हो गया है। यहाँ पर ये सुनो। तो भाई यहाँ से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। अगर इसको वीडियो में लगाना है तो सबसे पहले आपको यहाँ पर ऐप को ओपन कर लेना, एडिटिंग ऐप को ओपन कर लेना और यहाँ पर ओपन कर लेना। और यहाँ पर कोई भी आप एक वीडियो को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना भाई। जैसे मैं ये वीडियो सेलेक्ट कर लिया हूँ और मुझे इस पर देखो यहाँ पर दोस्तों अगर आप यहाँ पर मुझे साउंड इफेक्ट को लगाना है तो देखो भाई यहाँ पर ऑडियो पर क्लिक कर देना, यहाँ पर म्यूजिक पर क्लिक कर देना और यहाँ पर माई ऑडियो है, माई म्यूजिक। यहाँ पे देखो, देख सकते हो भाई यहाँ पर प्लस का ऑप्शन देखो भाई यहाँ पर देखो। तो देखो भाई यहाँ से आप अपना साउंड इफेक्ट को लगा सकते हो। और भाई अगर आप डाउनलोड तो यहाँ से आप कर ही सकते हो, गूगल में जाके यहाँ पर माई इंस्टेंट्स पर डाउनलोड फ्री में कर सकते हो। तो भाई ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना। और भाई मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ।